अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स. बेटा होपफुली आपने कल का जो लेक्चर है उसको देखा होगा एंड यू मस्ट हैव रेड द आर्टिकल विच आई गेव यू एज एन असाइनमेंट. द आर्टिकल वॉज विद द टॉपिक द एंथ्रोपोलॉजिकल व्यू ऑफ रिलीजन. ओके, कैन समबडी अनम्यूट योर सेल्फ एंड कैन टेल मी वट इज in this article, what is being said, what is the main idea, have you gone through it? Yes, I'm waiting students. Beta, can somebody tell me? I told you yesterday to read this article, give it a reading. And you have to read it with the, and you have to find out the points which we discussed in yesterday's lecture. Those points were you have to find out the thesis statement, and you have to see where the introduction begins, what is the main body of the paper, and what is the conclusion. Have you read this article? Nobody. It seems that none of you have bothered to read it. Okay, I'm giving you today again. मैं आज आपको फिर टाइम दे रही हूँ इस आर्टिकल को जो इसमें दिया गया है. आपने इस पेपर को पढ़ना है और इसके नीचे जो क्वेश्चन हैं उनको आपने डिटेल में उनकी आंसर्स देखने हैं. ठीक है, उन क्वेश्चन में जिस तरह से पूछा गया है, रेफरेंसेस के बारे में पूछा गया, इंट्रोडक्शन, बॉडी, कंक्लूजन, जिस तरह से अभी डिस्कस्ड इन यस्टरडेज लेक्चर, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से आपने इस आर्टिकल को पढ़ना है. इन द नेक्स्ट लेक्चर यू आर गोइंग टू टेल मी व्हाट यू अंडरस्टूड फ्रॉम दिस पर्टिकुलर आर्टिकल. ओके, आवर टुडेज टॉपिक इज प्रिलिमिनरी रीडिंग स्ट्रेटजीज. प्रिलिमिनरी रीडिंग स्ट्रेटजीज आर those strategies which are important or which must be done before reading something. कोई भी चीज़ पढ़ने से पहले जो आप कुछ strategies होती हैं जो आप adopt करते हैं, reading strategies, so that you can understand something or some a piece of text in a better way. Fine. So some for initial reading, some strategies which are being used are, number one is SQ3R. This would be on your page number 15. SQ3R. SQ3R is well-known strategy for reading. SQ3R is applied for the range of purposes. That is, it is flexible and takes into account the need to change reading speeds. Basically, it is an acronym and it stands for S means survey, Q means question, 3R means read, recall, and review. Survey is the first initial stage. In this stage, the readers attempt to gain the general gist of the material in question by speed reading, scanning, and skimming the text. It means whenever you are given some piece of a text, survey is the first stage. Survey means you just go through the text quickly so that you can get what is the main idea of that particular piece of text. ठीक है, कि सर्वे क्या है कि आप उसको जल्दी से एक क्विक रीडिंग एक बार देखते हैं, स्किमिंग स्कैनिंग जो रीडिंग स्ट्रेटजीज हैं उसके थ्रू, और आप देखते हैं कि मेन आइडिया क्या हो रहा है, उस टेक्स्ट में मेन बात क्या हो रही है. देन इज क्वेश्चन. क्वेश्चन होता है कि यू मस्ट हैव सर्टेन क्वेश्चन इन योर माइंड व्हेन यू आर रीडिंग समथिंग. मीन्स यू मस्ट नो व्हाई आर यू रीडिंग दिस टेक्स्ट. What do you want to learn from this text? What information you require from this text? Like some examples are what I already know, what you already know about that subject which you are reading, and which chapter you can relate to the assignment question, the particular chapter which you need to read, and then is how you can read it to your own experience. Means how does
your experience relate to that particular reading of the text. This is question, means you have to have some questions in your mind before reading that text, that what is the purpose, why are you reading this text, what would be the outcome of the reading. Fine. Third step is you read. Now you are going to be ready for the main activity, which is reading, for which you are there. And you this involves a careful consideration of the meaning of what the author is trying to convey, and revolves around being critical as well as active. Means you have to be critical and active while reading some text, because now you have to analyze the idea of what the author is trying to convey in that text. ठीक है, आपने क्या होता है कि आप रीड कर रहे होते हैं, मतलब सर्वे का स्टेप आपने फुलफिल किया, यू हैव गॉन थ्रू इट, आपने बर्ड आई व्यू रीडिंग टाइप उसको दे दी. ठीक है, उसके बाद क्या हुआ कि क्वेश्चन आपने जो है उसको आपने आपको पता होना चाहिए कि आप क्यों पढ़ रहे हैं ये टेक्स्ट, इसका पढ़ने का क्या मकसद है. एंड देन इज रीडिंग थर्ड स्टेप, कि अब आप उसको रीड करेंगे, तो अब आप उसको केयरफुली रीड करेंगे. एंड यू मस्ट नो ऑथोरियल इंटेंशन, कि ऑथर जो है बेसिकली क्या आइडिया कन्वे करने की कोशिश कर रहा है उस पीस ऑफ टेक्स्ट में. थर्ड स्टेप इज फोर्थ स्टेप रिकॉल. यू रिगार्डलेस ऑफ हाउ इंटरेस्टिंग द आर्टिकल और पेपर इज और चैप्टर इज, यू मस्ट मेक एन एफर्ट टू रिकॉल व्हेन यू आर रीडिंग. मीन्स आपने याद करना होता है टाइम के साथ साथ पढ़ते हुए. मीन्स कि आपको यू मस्ट रिमेंबर द मेन पॉइंट्स विच यू हैव रेड प्रीवियसली. आप साथ साथ आपको रिकॉल करते हैं कि आप पीछे क्या पढ़ते आ रहे हैं और आगे क्या पढ़ रहे हैं, इससे आपकी कंसंट्रेशन जो है वो इम्प्रूव होती है. रिकॉलिंग गिव्स यू चांस टू थिंक अबाउट एंड असिमिलेट व्हाट यू हैव जस्ट रेड, कीपिंग यू एक्टिव. अ सिग्निफिकेंट एलिमेंट इन बीइंग एक्टिव इज टू राइट डाउन इन योर ओन वर्ड्स द की पॉइंट्स. साथ साथ क्या होता है कि रिकॉलिंग किस तरह से भी की जा सकती है कि आप की पॉइंट्स जो हैं अपने ओन वर्ड्स में साथ साथ लिखते जाएँ, पिछली चीज़ों को रिकॉल करते जाएं, याद रखते जाएं, व्हाट इज ऑथर ट्राइंग टू से. फाइन, एंड देन यू आर गोइंग टू राइट डाउन द की पॉइंट्स सो दैट यू कैन यूज देम आफ्टरवर्ड्स. देन फाइनल स्टेप इज रिव्यू, थर्ड आर, विच इज इट मींस रिव्यू. इट मींस यू हैव टू रिव्यू द मटेरियल दैट यू हैव रिकॉल्ड इन योर नोट्स. डिड यू अंडरस्टैंड द मेन प्रिंसिपल्स ऑफ द आर्ग्यूमेंट्स? डिड यू आइडेंटिफाई द मेन टॉपिक्स? आर देयर एनी गैप्स? Okay, do not take for granted that what you have recalled everything you need correctly. Review the text again to make sure and clarify. Means you have to review that have you understood everything. अपने जो आपने notes बनाए हैं उनके through recall करें कि आपने क्या पढ़ा है उसमें, क्या आपको सारे points समझ आ गए हैं, कहीं कोई gaps तो नहीं है, अगर हैं तो आप उसको fulfill करेंगे और दोबारा से text को review कर लेंगे अगर आपको कोई problem है या कहीं से समझ नहीं आ रहा. These are the SQR is the first way. अब SQ3R जो है जब आप स्टार्ट करते हैं रीडिंग में असाइनमेंट में कोई चीज़ पढ़ने में तो इट इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट. SQR में ये फाइव स्टेप्स हैं, S सर्वे, Q क्वेश्चन, 3 R's आर सॉरी रीड रिकॉल एंड रिव्यू. ठीक है, okay, then is a basic reading strategies. Next step is what are the basic reading strategies which you must follow while reading. Number one is skimming. Skimming is while you look at the text in order to do one or more of the following. What do you want to do while skimming? First, you identify what the text is about, you identify the main idea of the text, you decide how useful the text is for your purposes. You decide how you make use of that text. Skimming might involve certain things which you are looking in the text. First is title, section heading, abstract or summary, first and last paragraphs, first and last sentences of intervening paragraphs, topic sentences in each paragraphs. Because skimming jo hoti hai इसमें आप डिटेल रीडिंग नहीं करते हैं टेक्स्ट की. ठीक है, आप बस क्विकली उसको देखते हैं और आप आइडेंटिफाई करते हैं कि टेक्स्ट का किस बारे में बात हो रही है, मेन आइडिया क्या है, व्हाट इज द मेन पर्पस ऑफ द टेक्स्ट.
फिर आप सारे पैराग्राफ्स नहीं पढ़ते हैं इन डिटेल, आप शुरू का या लास्ट का पैराग्राफ यूजुअली पढ़ लेते हैं, मेन हेडिंग्स पढ़ लेते हैं, टाइटल देख लेते हैं उस टेक्स्ट के अंदर जो बात हो रही है, ठीक है। समरी अगर एब्स्ट्रैक्ट दिया गया है या समरी दी गई है आप वो पढ़ लेते हैं, तो उससे आपको आइडिया हो जाता है कि इस टेक्स्ट के अंदर क्या बात हो रही है, ठीक है। अनदर फॉर्म ऑफ स्किमिंग इज व्हेन यू आर प्रीविंग अ बुक इन ऑर्डर टू डिसाइड हाउ यूजफुल इट इज फॉर योर पर्पजेस। इन दिस सिचुएशन यू माइट ऑल्सो लुक एट वन ऑफ द फॉलोइंग: इंफॉर्मेशन अबाउट द ऑथर एंड अ पब्लिकेशन डिटेल, कॉन्टेंट पेजेस, फॉरवर्ड और एन इंट्रोडक्शन एंड इंडेक्स। मीन्स अगर आप किसी बुक के स्किमिंग करते हैं तो व्हाट डू यू डू इज कि आप उस बुक के ऑथर के बारे में देखते हैं, उसकी पब्लिकेशन डिटेल्स देखते हैं, ठीक है, उसके पेजेस ऑफ कंटेंट, पेजेस जिसमें दिया गया है, कंटेंट्स दिए गए हैं इस बुक में क्या है, उसका फॉरवर्ड अगर ऑथर ने कुछ लिखा हुआ है, इंट्रोडक्शन है तो वो देखेंगे, और इंडेक्स देखते हैं। इससे आपको पता चल जाता है बगैर बुक पढ़े कि बुक में क्या बात हो रही है, किस टॉपिक पे ये बुक है। दिस इज कॉल्ड स्किमिंग। देन इज प्रिडिक्टिंग। प्रिडिक्ट इन इज फ्रॉम प्रिडिक्ट, मतलब कुछ प्रिडिक्ट करना, कुछ सोचना कि इसमें क्या हो रहा होगा, इसमें क्या हो सकता है इसके अंदर, ठीक है। यू ऑलवेज लर्न फ्रॉम द टॉपिक ऑफ द टेक्स्ट। टेक्स्ट आप प्रिडिक्ट, जब टॉपिक का जो मिलेगा आपको, जो टाइटल मिलेगा टेक्स्ट का, उससे आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि इसमें क्या है। एंड वट यू हैव लर्न फ्रॉम योर प्रीव्यूइंग इन ऑर्डर टू गेस वट काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन द टेक्स्ट विल कंटेन एंड हाउ यूजफुल इट विल बी। ब्रेनस्टॉर्मिंग योर प्रायर नॉलेज विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड द टेक्स्ट। आप प्रिडिक्ट करते हैं, आप पहले से ही एक अंदाज़ा लगाते हैं कि वट इज इन द टेक्स्ट, ठीक है। तो आप उसकी टाइटल से, उसकी हेडिंग से कर लेते हैं, यू जस्ट ब्रेनस्टॉर्म योर इन्फॉर्मेशन, अपना नॉलेज को ब्रेनस्टॉर्म करते हैं और आप उसके टाइटल से प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि इस टेक्स्ट के अंदर क्या बात हो रही है। देन नेक्स्ट स्टेप इज स्कैनिंग। स्कैनिंग इन्वॉल्व्स फाइंडिंग वर्ड्स और अदर सिम्बल्स सच एज फिगर्स विच हैव पर्टिकुलर इम्पॉर्टेंस फॉर यू। वेन यू आर स्कैनिंग यू ऑलरेडी नो द फॉर्म ऑफ द वर्ड्स और सिम्बल्स यू आर लुकिंग फॉर। वेन यू स्कैन यू नॉर्मली फोकस ऑन स्मॉल पार्ट्स ऑफ द टेक्स्ट ओनली। अब आता है स्कैनिंग। स्कैनिंग में क्या है कि आप इम्पॉर्टेंट वर्ड्स या सिम्बल्स उस टेक्स्ट में ढूंढते हैं और उसके थ्रू आप अंडरस्टैंड करते हैं कि वट इज बींग डिस्कस्ड इन दिस टेक्स्ट, ठीक है। इट यूजली फोकस, ये कुछ स्मॉल पार्ट्स पे फोकस करता है टेक्स्ट के, इम्पॉर्टेंट पार्ट्स पे। आप उसको स्कैन, स्कैनिंग मीन स्कैन से है ये, कि उसको स्कैन करना, उसको अच्छी तरह से समझने की कोशिश करते हैं कि इस टेक्स्ट में क्या बात की जा रही है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप इज सर्च रीडिंग। सर्च रीडिंग मीन्स क्विकली फाइंडिंग द आइडियाज विच आर पर्टिकुलरली इम्पॉर्टेंट फॉर यू। सर्च करना, रीडिंग में सर्च करते हैं आप आइडियाज़ को, उन आइडियाज़ को जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट हैं। दिस इज़ डिफरेंट फ्रॉम स्कैनिंग। इसमें क्या होता है कि स्कैनिंग में आप इम्पॉर्टेंट वर्ड्स को स्कैन करते हैं जिनके थ्रू आप अंडरस्टैंड कर सकें टेक्स्ट को, इसमें आप आइडियाज़ को स्कैन करते हैं, या इट इज़ अ एडवांस्ड अप्रोच, ये थोड़ा स्कैनिंग से डिफरेंट है। और ये आपको मेन आइडिया जो है ये प्रॉपर एक सीक्वेंस में जो आइडियाज़ दिए गए होते हैं उसमें हेल्प करती है अंडरस्टैंड करने में, ठीक है। देन इज आइडेंटिफाइंग द मेन आइडियाज। आफ्टर सर्चिंग फॉर आइडियाज आप आइडेंटिफाई करते हैं मेन आइडियाज, यू अंडरस्टैंड द राइटर्स मेन पॉइंट्स, कि वट इज राइटर ट्राइंग टू से, जो मेन आइडिया है राइटर का, यू जस्ट फाइंड आउट दैट आइडिया एंड यू हैव टू, इट इज़ पॉसिबल फॉर यू टू क्विकली आफ्टर स्किमिंग, स्किमिंग के बाद जो आप यूजुअली मेन आइडिया को अंडरस्टैंड कर लेते हैं, लेकिन मुश्किल जो टेक्स्ट होंगे, जो डिफिकल्ट होते हैं, उसमें ज़रा यू हैव टू गिव डिटेल रीडिंग, ज़रा डिटेल रीडिंग होगी, ओनली देन यू कैन अंडरस्टैंड द मेन आइडियाज। नेक्स्ट पॉइंट इज केयरफुल रीडिंग। नाउ दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, यू हैव टू रीड वेरी स्लोली एंड केयरफुली सो यू कैन अंडरस्टैंड ईच एंड एवरी वर्ड ऑफ द टेक्स्ट। And especially you will read carefully that part of the text in which you are interested. You might do this in order to understand the details of the text and also to infer the meanings. इससे क्या है, आप carefully बहुत reading करेंगे, बहुत slowly reading करेंगे, ताकि each word जो है, हर word आपकी समझ में आए, उसमें आप हर detail जो है आपको understanding मिल जाए आपकी कि उसके text में क्या बात हो रही है, और directly अगर कोई बात की जा रही है वो भी आपको समझ आ जाए, और indirectly अगर author कुछ convey कर रहा है you have to infer those meanings, तो आपको वो भी समझ आ जाए। नेक्स्ट स्टेप इज इन्फरिंग। इन्फरिंग मीन्स टू इन्फर,
to obtain the meaning from the text the writer not explicitly stated. Means कि कोई ऐसी बात, कोई ऐसा आइडिया जो राइटर ने डायरेक्टली नहीं उसमें कन्वे किया है इन द टेक्स्ट, इनडायरेक्टली मतलब कोई आइडिया कन्वे हो रहा है तो आपने वो इन्फर करना है, वो आपने ढूंढना है, उसका आपने देखना है कि वट इज़ राइटर ट्राइंग टू से. समटाइम्स द राइटर एक्सपेक्ट्स यू टू फिल द गैप्स इन द टेक्स्ट इन ऑर्डर टू मेक इट मोर सेंस. क्या होता है कि ऑथर जो है समटाइम्स कुछ आइडिया स्किप कर देता है, सिर्फ इंटेंशनली स्किप करता है ताकि आप खुद उन आइडियाज को सॉर्ट आउट करें, उनको ढूंढें, इन्फर करके आप उनको देख सकते हैं. समटाइम्स यू मे विश टू इन्फर वाई द ऑथर रोट द टेक्स्ट, द राइटर्स पर्पज, दैट इज द राइटर्स पर्पज एंड ऑल्सो द राइटर्स एटीट्यूड टू वट ही और शी इज राइटिंग अबाउट. जब सम आपने कुछ होता है कि कुछ बार आपको इस तरह से होता है कि आपने इन्फर करना होता है कि ऑथर ने ये टेक्स्ट क्यों लिखा है, उसका पर्पज़ क्या था, ठीक है, या आप खुद से आइडिया लगाते हैं. तो दिस इज कॉल्ड इन्फरिंग एंड इट कम्स आफ्टर द केयरफुल रीडिंग. Then is dealing with unfamiliar words. अब होता क्या है, whenever you are given some piece of text, then you find some words which you don't understand, ठीक है, उसमें होता यह है कि आपको कुछ necessary ज़रूरी नहीं है कि आपको हर बात जो है उसको समझ आ जाए, कुछ words difficult होते हैं. First you need to decide is whether it is really necessary to understand that word. पहले आपने देखना है कि वाकई ज़रूरी है कि आपको उस word को understand करना बहुत ज़रूरी, इतना important वो word है कि उसको समझने की ज़रूरत है आपको, ठीक है. जब आप ये decide कर लेंगे हाँ word important है तो ठीक है, otherwise you can ignore it. अगर आपको नहीं समझ आ रहा उस text में तो उस word को ignore कर दें और आगे चलें आप, ठीक है. फिर आपने उस context में, किस कॉन्टेक्स्ट में वर्ड यूज़ किया गया है, यानी कि उससे पहले क्या बात हो रही थी, उसके बाद क्या बात हो रही है, तो आप उसको जब देखते हैं आप लोकेट कर सकते हैं कि इस वर्ड का मीनिंग क्या होगा, आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो है इसमें मीनिंग क्या होगा. अगर तब भी आपको समझ नहीं आता तो आप डिक्शनरी का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है. एन अप्रोच टू डीलिंग विद न्यू वोकैबुलरी इज़ टू डिसाइड वेदर यू, सबसे पहले क्या आपने डिसाइड करना है कि वेदर यू नीड टू नो द वर्ड टू हेल्प यू अंडरस्टैंड द टेक्स्ट एंड यूज इट लेटर इन डिफरेंट सर्कमस्टांसेस. In this way, you will need some way of recording the word vocabulary notebook. अगर आपको लगता है कि वो वर्ड इम्पॉर्टेंट है और आपको उसको जानने की ज़रूरत है तो आपने उसको क्या करना है कि उसको बाद में आप उसको यूज़ भी कर सकते हैं, तो उसको आप रिकॉर्ड कर लेंगे अपनी वोकेबलरी नोटबुक में, कोई नोटबुक जिसमें वोकेबलरी आप अपनी लिखते हों, वर्ड्स की मीनिंग्स लिखते हों, ठीक है. फिर आपको ये जानने की ज़रूरत है, यू ओनली नीड टू नो द वर्ड नाउ टू हेल्प यू अंडरस्टैंड द टेक्स्ट. कहते हैं समटाइम्स देयर आर वर्ड्स जो कि टेक्निकल से होते हैं, लो फ्रिक्वेंसी वर्ड्स होते हैं और अक्सर उसमें इंग्लिश में यूज़ नहीं होते, नेटिव लैंग्वेज में यूज़ नहीं होते. तो इस तरह का जो है आप वर्ड क्या है, आपको वोकेबलरी को एज सच आपको यूज़ नहीं किया जाता यूजुअल वोकेबलरी में, तो इसमें आप क्या करेंगे, तो इस वर्ड को आप जो है अंडरस्टैंड करते हैं टेक्स्ट को समझने के लिए, ठीक है. इफ़ यू आर रीडिंग दैट टेक्स्ट इन योर अकेडेमिक एरिया यू विल नीड टू नो सर्टन स्पेशलिस्ट वोकेबलरी. अगर कोई पर्टिकुलर एक अकेडेमिक एरिया, जिस तरह साइंटिफिक एक आप लेक्चर कोई टेक्स्ट पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो उसमें कुछ साइंटिफिक वर्ड्स होते हैं यूजुअली, वो आपको जानने की ज़रूरत होती है वो वाले साइंटिफिक वर्ड्स, तो वो आपको जो है उनका पता होना चाहिए ताकि आपको जो है वो आर्टिकल जो है समझ आ सके, ठीक है. यू डू नॉट नीड टू नो द वर्ड आइदर नाउ और इन द फ्यूचर. कभी बार ऐसा होता है कि ऐसा वर्ड आ जाता है जिसकी आपको ज़रूरत नहीं होती, ना उसकी अभी ज़रूरत है आपको, ना ही नेक्स्ट फ्यूचर में ज़रूरत होती है, तो ऐसे वर्ड का क्या किया जाए. इफ दिस वर्ड डू नॉट प्रिवेंट यू फ्रॉम अंडरस्टैंडिंग द रेस्ट ऑफ द टेक्स्ट यू प्रोबेबली डू नॉट नीड टू वरी अबाउट इट. इफ द वर्ड अकर्स सेवरल टाइम्स हाउएवर यू मे फील इट नेसेसरी to work out its meaning or look it up and record it. ठीक है कि अगर वो वर्ड जो है आपको आगे यूज़ नहीं करना अपने फ्यूचर में, अपने मतलब वोकेबलरी में दोबारा यूज़ नहीं करना, तो आपको उसका मीनिंग जानने की इतनी कोई ज़रूरत नहीं है. बस ठीक है, अगर वो बार बार रिपीट हो रहा है टेक्स्ट में तो उसका मीनिंग एक बार देख लें, एक नज़र डालें उस पर और उसको बस पता हो आपको कि हाँ ये इस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर यूज किया जा रहा है, आगे जो है As such, you don't need that word, तो इतने ज़्यादा उस पर फोकस करने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है. ओके, दीज वर द प्रिलिमिनरी रीडिंग स्ट्रेटजीज, ठीक है, जो हमने इसमें आज देखी हैं. दीज आर प्रिलिमिनरी रीडिंग स्ट्रेटजीज विच इन्वॉल्व SQ3R,
और उसके डिफरेंट स्टेप्स हमने देखे. फिर बेसिक रीडिंग स्ट्रेटजीज में हमने देखा कि स्किमिंग क्या है, व्हाट इज स्कैनिंग है, प्रिडिक्टिंग क्या है, आइडेंटिफाइंग मेन आइडियाज, केयरफुल रीडिंग, इन्फरिंग. एंड इन द लास्ट वी रेड अबाउट डीलिंग विद अनफेमिलियर वर्ड्स. ठीक है बेटा, आई हैव गिवन यू द हैंड आउट्स. यू आर गोइंग टू गो थ्रू दीज हैंड आउट्स टूडे. इसमें से आपने पढ़ना है, और उसके अलावा जो आर्टिकल है एंथ्रोपोलॉजिकल व्यू ऑफ रिलीजन उसको देखना है. उसके नीचे जो क्वेश्चंस हैं आपने उनके अकॉर्डिंगली उस आर्टिकल को देखना है. ठीक है, टुमारो नेक्स्ट इन द नेक्स्ट लेक्चर वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट दीज थीसिस स्टेटमेंट. आपने ढूंढी उस आर्टिकल में, आपने उसमें उसका मेन आइडिया बॉडी का पता चला है, कंक्लूजन कहाँ हो रहा है, ताकि आपको आइडिया हो के रीडिंग को किस तरह से आप अपने स्किल्स को एनहांस कर सकते हैं. ठीक है, यू इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी, और यू कैन आस्क मी बेटा, यू कैन आस्क मी इन द व्हाट्सएप ग्रुप एज वेल, बिकॉज ये जो रिकॉर्डिंग है ये एक्सीड कर रही है टाइम लिमिट से. ठीक है, यू कैन आस्क मी इन द व्हाट्सएप ग्रुप, देयर आई कैन आंसर योर क्वेश्चंस. See you next week then. If you find anything difficult, you can ask me anytime. Okay then, Allah Hafiz.